मेरे काना को हो रही है सर्दी और खांसी और इसकी मम्मा बनाएगी घरेलू देसी उपाय जो इसे अंग्रेजी दवा ना खाना पड़े। तो 1 कप ले लिया मैंने पानी, लौंग, तुलसी पत्ती, काली मिर्च, अजवाइन, काला नमक, तेजपात का पत्ता, दालचीनी, अदरक। अदरक मैं कद्दूकस करके डालूंगी इसमें, हल्दी, हल्दी भी कद्दूकस करके डालूंगी और गुड़। तो यहाँ मैंने सभी चीज़ें डाल दी हैं और ये जब तक उबालना तब तक ये आधा पानी ना हो जाए। 2 कप इस वजह से बनाई है क्योंकि ये ना उखड़ना पड़े और ये पिएगा तो मैं कहूँ मैं भी तो पी लूँ, अच्छी चीज़ है ये, नुकसान नहीं करेगी और ठीक हो जाओगे। धीरे धीरे करके पीना है।